मेरा नाम लुइस एम है और आज 11-9 है इस घटना का एक ही दिन। मैं एक 18 वर्षीय पुरुष किशोर हूँ और मैं ब्राजील के एक राज्य की राजधानी बेलेम नामक शहर में रहता हूँ। अंग्रेजी मेरी पहली भाषा नहीं है, इसलिए अगर मैं कोई गलती करता हूँ तो मुझे क्षमा करें। सुबह 4:53 बजे मैं उठा। मैं एक महान सपना देख रहा था और सब कुछ। जैसे ही मैंने अपनी घड़ी की ओर देखा, मैं उदास और क्रोधित हो गया क्योंकि मुझे 5:50 बजे उठना था। मैं फिर से बिस्तर पर गया और अपने आप को सोने के लिए मजबूर करने की कोशिश की, लेकिन फिर मैंने कुछ अजीब सुना। मैंने अपनी खिड़की से एक आवाज सुनी। यह एक अजीब सी आवाज थी, जैसे कि जब आप किसी लोहे के औजार को दीवार पर खुरचते हैं या जैसे कोई चाकू की धार तेज करता है। फिर भी मुझे यह अजीब लगा क्योंकि मैं एक घर की दूसरी मंजिल पर रहता हूं और एक जानवर नहीं हो सकता जैसा कि मैंने पहली बार सोचा था। इसलिए मैंने ये पता लगाने का साहस जुटाया कि यह क्या था। मेरी खिड़की के कोने में एक छेद है, इसलिए मैंने उसमें से झांकने का फैसला किया। मैंने अपने पर्दों को थोड़ा ही खींचा, बस छेद के माध्यम से देखने के लिए पर्याप्त था। और फिर मेरा दिल गिर गया क्योंकि मैंने घर के बाहर दीवार पर एक व्यक्ति का हाथ पकड़ा हुआ देखा। जब मैंने झांकने के लिए अपने पर्दे खींचे तो मैंने थोड़ी आवाज की और खरोंच आना बंद हो गया। मैं उठा और अपने कमरे से बाहर आ गया। मेरे घर के दूसरे बेडरूम में एक पुरानी बीबी गन है, इसलिए मैंने उसे ले लिया। जितना हो सके कम शोर करने की कोशिश कर रहा था। मैंने इसे बाथरूम में बनाया और अपने भाई को बुलाया जो एक पुलिस वाला है, क्योंकि मैं अपने दादाजी के साथ रहता हूं और उन्हें जगाना नहीं चाहता था। मेरे भाई ने फिर से जांच करने और देखने के लिए कहा कि क्या वास्तव में वहां कोई था। मेरे घर के दूसरे कमरे से आप मेरे बेडरूम की खिड़की देख सकते हैं। तो मैंने दूसरे कमरे की खिड़की खोली और मुझे राहत मिली। मैंने किसी को नहीं देखा। जैसे ही मैं पहले एड्रेनालाइन से भर गया था, मेरा दिल धीमा होने लगा। मैंने अपने भाई से कहा कि कोई नहीं था और वह वापस सो गया। मैं अभी भी उसके बारे में सोचता हूँ। मेरे भाई ने मुझे बताया कि यह एक आत्मा हो सकती है क्योंकि इस अलौकिक चीज के साथ हमारे परिवार का इतिहास रहा है। ये सच हो सकता है। यह अंधेरा था और क्योंकि मैं अभी उठा, मैं चीजों की कल्पना कर सकता था। फिर भी 3 चीजें हैं जो मुझे असहज करती हैं। नंबर 1, मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूं जो आलसी या आलसी की तरह उठता है। मैं तैयार होकर उठता हूं क्योंकि मैं जागते ही ट्रेनिंग करता था, क्योंकि मैं एक एथलीट हूं। नंबर 2 ये है कि मैंने ऐसा शोर पहले कभी नहीं सुना। मैं इसका वर्णन नहीं कर सकता। यह ऐसा था जैसे कोई चाकू या धातु की किसी चीज से खिड़की का ताला खोलने की कोशिश कर रहा हो। नंबर 3, ये बहुत सुविधाजनक था कि जब मैंने पर्दा हटा दिया तो शोर बंद हो गया। वैसे भी मुझे लगता है कि इस घटना के बारे में सबसे डरावनी बात यह है कि यह स्पष्ट रूप से भूत या अप्राकृतिक नहीं था। मुझे बस इस बात का डर था कि कोई व्यक्ति मेरे घर में क्यों घुस रहा है, क्योंकि कभी कभी यह सिर्फ डकैती नहीं होती है। इस दुनिया में बुरे और डरावने लोग हैं। मैं सिर्फ भगवान का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि अब सब ठीक है। लेकिन फिर भी मुझे आश्चर्य है, अगर मैं उस रात नहीं जागा होता तो क्या होता।